क्या आप अपने घर के लिए एक स्टाइलिश और एनर्जी एफिशिएंट सीलिंग फैन ढूंढ रहे हैं? पेश है बजाज यूरोस्टोस BLDC फैन, जो बेहतरीन डिजाइन और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का एकदम शानदार कॉम्बिनेशन है। ये स्मार्ट इक्विपमेंट आपके कंफर्ट को बढ़ाता है और बिजली भी बचाता है। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अल्टीमेट लाइफस्टाइल अपग्रेड एंड सूदिंग लाइट इंडिकेटर्स। ये प्रीमियम सीलिंग फैन आपके लिविंग रूम और बेडरूम को एक अल्टीमेट लाइफस्टाइल अपग्रेड देता है। इसका सबसे बेहतरीन फीचर इसके इनबिल्ट सूदिंग लाइट इंडिकेटर्स हैं, जिन्हें आप इसके स्मार्ट रिमोट कंट्रोल की मदद से आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें आपकी पर्सनल प्रेफरेंस के लिए अलग अलग बेहतरीन मोड्स दिए गए हैं, जैसे रिलैक्सिंग ब्रीज, हाई स्पीड और पीसफुल स्लीप मोड। हर स्पेसिफिक मोड के लिए एक अलग कलर की सॉफ्ट लाइट जलती है, जो रात के समय कमरे में एक बहुत ही रिलैक्सिंग एम्बियंस क्रिएट करती है। ये स्मार्ट फंक्शनैलिटी आपके डेली कंफर्ट को पूरी तरह से एनहांस करती है। साइलेंट BLDC मोटर एंड पावरफुल एयर डिलीवरी। बेहतरीन और फास्ट कूलिंग के लिए इसमें हाईली एडवांस्ड BLDC मोटर टेक्नोलॉजी का शानदार इस्तेमाल किया गया है। ये प्रीमियम 100% कॉपर मोटर बिल्कुल साइलेंट ऑपरेशन के साथ काम करता है, जिससे आपको होम ऑफिस में काम करते या सोते समय कोई डिस्टर्बिंग नॉइज नहीं आती। मात्र 35 W की लो पावर कंजम्पशन पर भी ये 1200 mm स्वीप साइज के साथ बेहतरीन परफॉर्मेंस डिलीवर करता है। इसका 320 RPM स्पीड और 225 cmm का जबरदस्त एयर डिलीवरी पूरे कमरे के हर कोने में स्ट्रॉन्ग एयर फ्लो सुनिश्चित करता है। ये पावरफुल इक्विपमेंट भारी गर्मियों के लिए एकदम आइडियल है। एलिगेंट ब्रॉन्ज मिस्ट डिजाइन एंड ह्यूज पावर सेविंग्स। इस सीलिंग फैन का यूनिक पेटल शेप डिजाइन और शानदार ब्रॉन्ज मिस्ट कलर फिनिश आपके घर के इंटीरियर डेकोर को एक बेहद एलिगेंट और मॉडर्न लुक देता है। इसकी हाई क्वालिटी एंटी कोरोसिव एल्यूमिनियम ब्लेड्स और स्ट्रॉन्ग बॉडी इसकी लॉन्ग लाइफ ड्यूरेबिलिटी को कई गुना मजबूत कर देती है। बेहतरीन एस्थेटिक्स के साथ साथ ये गैजेट एक वेरीफाइड B5 स्टार रेटेड एनर्जी एफिशिएंट अप्लायंस भी है। इसके शानदार लो पावर कंजम्पशन फीचर की मदद से आप अपने बिजली के बिल में सालाना 2000 रुपये तक की भारी पावर सेविंग्स आसानी से कर सकते हैं। ये परफॉर्मेंस और स्टाइल का एकदम परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।